फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme C63 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन में फ़ोन करते समय फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है, मोबाइल फ़ोन में फ़ोन करते समय फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब इस पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको है ना नीचे की साइड स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपके कैच के सामने डेटा 0 हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है ना, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण फ़ोन करते समय फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है। ध्यान रखिएगा, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि इंटरनेट चालू करके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सर्च बार में सिस्टम सिक्योरिटी आपको लिखना है। तो नीचे सिस्टम सिक्योरिटी का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब देखिए इस पेज में आपको सिक्योरिटी अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको इरेज़ ऑल डेटा पे दोबारा टैप करेंगे ना, तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखते हैं, आपके मोबाइल फ़ोन का जो डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखते हैं, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?